नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अवधेश प्रसाद। कोल्ड कफ खांसी के 13वें वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैं बिल्कुल सरल भाषा में बीमारी का लक्षण बताता हूँ और फिर उसका दवा बताता हूँ। अगर आप ध्यान से मेरे वीडियो को देखेंगे, अगर आप कोल्ड कफ खांसी यानी श्वसन तंत्र के किसी भी बीमारी से अगर ग्रसित हैं तो किसी न किसी वीडियो में आपके बीमारी का लक्षण मिल ही जाएगा और आप लक्षण मिला करके अगर दवा लीजिए तो जरूर लाभ होगा। तो मैं यही कोशिश करता हूँ कि सही लक्षण और सही कम सरल शब्दों में आपको बताऊं। तो दोस्तों, मैं शुरू करता हूँ बीमारी का लक्षण और फिर मैं उसका दवा बताऊंगा। आप ध्यान से देखेंगे और जो लक्षण बता रहा हूँ, लक्षण को अगर आप देखेंगे तो फिर आपको अपनी बीमारी, जो छोटी मोटी बीमारी है, जो आसानी से ठीक हो सकता है, आप उसे ठीक कर देंगे। दोस्तों, किसी रोगी को पुराना सर्दी खांसी हो और जब रोगी खांसता हो तो उसे खांसने के समय उसके वक्ष में, उसकी छाती में सुई गरने की तरह दर्द हो और साथ ही उसके श्वास प्रश्वास भी, जो सांस प्रश्वास लेता है, वह कष्टकारक हो। अगर ये लक्षण बच्चा को, तो बच्चा भी वो परेशान रहता है। अगर बच्चा को दूध जो है पीने को कहेंगे, वह पीना नहीं चाहता है और बहुत आग्रह के बाद वह कप पकड़ता है और बच्चा सुरक सुरक करके धीरे धीरे दूध पीता है। ये बच्चा भी परेशान रहता है। लेकिन जब वही रोगी जो सर्दी से परेशान है, अगर सांस लेता है, गहरी सांस लेता है, तो उसे खांसी होने लगता है। जिस तरह से न्यूमोनिया हो जाने पर अगर गहरी सांस लेने पर दर्द होता है, उसी तरह से इसमें भी होता है। अगर ये फेफड़ा दाहिनी तरफ परेशान ज्यादा प्रभावित हो तो दाहिनी तरफ उसका दर्द होता है। अगर बाईं तरफ प्रभावित हो तो बाईं तरफ दर्द होता है। लेकिन शिवकला में जिस दवा का नाम मैं बता रहा हूँ, शिवकला, इसमें हमेशा अधिकतर दाईं तरफ ही निमोनिया का या छाती का जो प्रभावित भाग होता है वह दाहिनी तरफ ही होता है। अगर इस बीमारी में ये लक्षण के साथ दाहिनी तरफ अगर छाती में दर्द, तो आप क्या करेंगे? शिवकला, आप शिवकुला 200 ले आए और उसे सुबह शाम 2-2 दें। अगर देंगे ना तो निश्चित रूप से उस रोगी को लाभ मिलेगा। दोस्तों, किसी भी रोगी को सांस लेने में बहुत कष्ट का अनुभव हो एवं सांस छोड़ने में उतना कष्ट नहीं होता और उस रोगी के छाती में दर्द हो और साए साए की आवाज भी आता हो और पीड़ादायक खांसी के साथ कफ जो है वह काफी कम मात्रा में निकलता है और तीसरे पहर शाम के समय में इसकी खांसी जो है वह बढ़ जाती है। खांसी जब आता हो ना तो जल्दी जल्दी खांसी उठता है। अगर इस तरह का लक्षण आपको मिले किसी रोगी में तो आप क्या करेंगे? आर्सेनिक एल्बम, आप आर्सेनिक एल्बम 200 ले आए और उसे सुबह शाम दें। अगर देंगे ना तो निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। दोस्तों, अब जो हम बात करने जा रहे हैं, एक गंभीर बीमारी, कैसे गंभीर बीमारी के संबंध में बात करेंगे, जिसे रोगी को डबल न्यूमोनिया। डबल न्यूमोनिया का इसका अर्थ है, अर्थात इस रोगी का दोनों ओर की फेफड़े है वह न्यूमोनिया से ग्रसित। इस रोगी के फेफड़े के अधिकांश भाग जो है न्यूमोनिया ने घेर रखा है। इसका मतलब है कि रोगी जो है वह अत्यधिक मारात्मक हो गया है। रोगी अत्यधिक प्रभावित हो गया है। रोगी बहुत अधिक परेशान है। ऐसे रोगी को सवेरे 2 से 3 बजे लगभग, भोरे 2 से 3 बजे लगभग पूरा शरीर जो है
2-3 बजे के लगभग पूरा शरीर जो है वो ठंडा होने लगता है, उसका शरीर ठंडा पसीने से भर जाता है और उस रोगी के संपूर्ण शरीर इतना कमजोर पड़ जाता है कि रोगी अपना हाथ पैर भी नहीं हिला सकता। इस समय रोगी इतने कमजोर हैं कि रोगी को दूसरे की सहायता की सख्त जरूरत है। इस समय रोगी को आप अगर आर्सेनिक एल्बम 200 पावर का आर्सेनिक एल्बम 200 पावर का अगर दें तो जो इस डबल न्यूमोनिया से ग्रसित रोगी है उसके फेफड़े में वह जो प्रदाह होगा, जो परेशानी होगा, वह जल्दी तो दूर नहीं करेगा, लेकिन लगता है परेशानी दूर नहीं होगा, लेकिन होता क्या है आर्सेनिक एल्बम देने के बाद, चूंकि रोगी बहुत मारात्मक है तो रोगी के जीवन शक्ति को जो है ना वह बढ़ाएगा। वाइटल फोर्स, जीवन शक्ति वाइटल फोर्स रोगी के वाइटल फोर्स को बढ़ाएगा। रोगी के मन में यह भाव भरेगा कि रोगी अब ठीक हो रहा है। ऐसी रोगियों के लिए अगर आप इस तरह के रोगी को आर्सेनिक एल्बम अगर देते हैं तो आर्सेनिक एल्बम ठीक होने तक, आर्सेनिक एल्बम बिल्कुल ठीक हो जाए उस समय तक इंतजार नहीं करना, क्योंकि आर्सेनिक एल्बम से बहुत ज्यादा अपेक्षा नहीं की जा सकती यहाँ पर। तो ज्यों ही रोगी संभले, कुछ ऊंचे दर्जे का प्रतिक्रिया आए तो आर्सेनिक का स्वाभाविक अनुगामी दवा है वो सल्फर। आप सल्फर उसे दूषित दे दीजिए। अगर आप सल्फर उसे देंगे तो उसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और रोगी अधिक चंगा होगा। फिर जैसा चंगा होगा, जैसा लक्षण उसका होगा, उस ढंग से फिर दवा दी जाएगी। लेकिन जो मारात्मक स्थिति है उससे पहले उसको निकालने के लिए सबसे पहले भी आर्सेनिक एल्बम 200 दे दीजिए। आर्सेनिक एल्बम का जब यह प्रभाव हो, रोगी जब अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करे, हाथ पैर हिलाने लगे, अपनी समस्या को कहने लगे, तो फिर सल्फर दे दीजिए। और सल्फर में और रोगी अपने आप को अच्छा अनुभव करेगा और अपना जो शरीर की जो भी पीड़ा है वो अच्छे ढंग से व्यक्त कर पाएगा और उस ढंग से आप दवा देंगे रोगी ठीक हो जाएगा। दोस्तों, किसी रोगी को पक्ष में बहुत कमजोरी, उसे श्वास कष्ट भी हो और श्वास कष्ट के समय उसके नाक के जड़ जो है ना वो हिलता हो और श्वास कष्ट में उसे आवाज में भी उतार चढ़ाव होता हो। आवाज में उतार चढ़ाव का मतलब आवाज कभी कम हो जाता हो और कभी ज्यादा होता हो। मैंने बोलने की पावर जो है, आवाज जब बोलता हो तो उसका आवाज कभी धीमा निकलता हो और कभी आवाज लगता है कि बैठ रहा हो, इस तरह से अनुभव हो। शाम को सूखी खुशी खांसी आती है, इस तरह का लक्षण अगर मिल जाए ना तो आप क्या करेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड डोज ले आए और सुबह शाम 2-2 बूंद ये सल्फ्यूरिक एसिड दें। अगर देंगे तो ये परेशानी धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर किसी रोगी को खांसते खांसते स्वर यंत्र में जख्म हो गया और उसका आवाज जो है वो बैठ गया, शाम से लेकर सूर्योदय तक, शाम से लेकर सूर्योदय तक पूरे रात में उसके स्वर यंत्र में लगातार काटने की तरह दर्द बना रहता है, जिससे बाध्य होकर रोगी को रात भर बिछावन छोड़कर टहलते रहना पड़ता है। इस तरह के लक्षण रहने पर आप क्या करेंगे, सिफिलिनम 1 ml 1000 पावर का आप ले आए और उसे सप्ताह में एक बार देंगे। अगर देंगे ना तो कुछ दिनों के बाद रोगी का जो ये परेशानी है वो धीरे धीरे। दोस्तों, अगर किसी रोगी को खांसते समय गले में जलन हो, खांसते समय मुंह में बहुत बलगम भी आता हो, श्वसन यंत्र के मार्ग में छोटे छोटे उद्भेद हो गए हों और सांस लेने में भी पीड़ा हो, कलेजे में है वह दबाव के साथ सांस लेने के साथ दबाव का भी अनुभव होता है और सांस लेने में पीड़ा भी होती है, रोगी को मजबूर होकर के लंबी लंबी सांस लेना पड़ता हो। अगर इस तरह की परेशानी हो, किसी रोगी को इस तरह का लक्षण आपको अगर मिले तो आप क्या करेंगे, आप आसाई मदर टिंचर लेकर 10-10 बूंद सुसुम पानी में, गुनगुने पानी में सुबह शाम 10-10 बूंद देंगे। अगर देंगे ना देखेंगे इस तरह का जो उपरोक्त में हमने परेशानी बताया है रोगी का, वो परेशानी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। दोस्तों,
कोई ऐसा रोगी मिले जिसे खांसी की बीमारी लंबे समय से आ रहा हो और उसे धीमा बुखार भी रहता हो, वह दिनों दिन जो है ना वह कमजोर एवं दुबला पतला होता जा रहा हो, उसे खांसते खांसते बलगम के साथ रक्त भी निकल आता हो। इस तरह के यक्षमा प्रभाव वाले रोगी के लक्षण को वक्षस्थल में दर्द भी होता है, उसका जो लक्षण है वह टीबी का लक्षण है। वैसे स्थिति में उसके वक्षस्थल में उसके कलेजे में दर्द भी होगा। इस प्रकार की रोगी को रात में खांसी अत्यधिक बढ़ जाता है और कफ के साथ साथ खून का जो निकलता है, बलगम निकलता है, वह खून का रंग जो है वह लाल चमकीला होता है, कुछ काला भी होता है। रोगी बराबर जो है रोगी का स्वर भंग रहता है, वह सही ढंग से आवाज उसका नहीं निकलता है। इस तरह से लक्षण वाले रोगी अगर आपको मिले तो उसके लिए क्या कीजिएगा, एकालिफा इंडिका, एकाल्फा इंडिका क्यू मदर टिंचर ले आए और उसे 10-10 बूंद गुनगुने पानी में सुबह शाम दें। अगर देंगे ना तो ये लक्षण जो है, ये परेशानी जो है, ये टीबी का जो लक्षण उसके शरीर में है, या टीबी का प्रारंभ हो चुका है, जो भी हो वह धीरे धीरे रोगी ठीक हो जाएगा, अब पूरी तरह चंगा हो जाएगा। दोस्तों, ये वीडियो अब हम यही समाप्त करते हैं, फिर अगली वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।